बैटरी लगी है चार्ज पे, ठंडी गर्म पता चलेगा अभी 10 मिनट में इंस्टेंट रिप्लाई मिलेगा। थोड़ा सा इधर से साइज में अंतर आ रहा है बस, हो सकता है एडजस्टमेंट रहा हो। अब जो आप इसकी बात कर रहे हैं कैसे एडजस्टमेंट अगर हो जाए मुझे कोई इशू नहीं। बैटरी को कितना टाइम हो गया? गारंटी तो है लेकिन ये बाइक यहाँ है 6000 अभी चली है, साल तो होगा नहीं है। 1 साल तो होती है भैया। इसमें ट्रक की बैटरी लगवा दूँ, सही टाइट कर दो। ये सस्ता कहाँ है अगर किसी को भी रिकमेंड करने के बस मेरे थोड़े चार्जेस ज़्यादा है। नहीं भैया ठीक है, घुमा लाओ खिला लाओ बहुत है। चैनल है भैया नहीं भाई दिक्कत है, मेरे पास घर है मेरा, ये नंबर नहीं है ऐसे तो मैं तो घर पे जाता हूँ। हम तो यहीं रहते हैं, भामद चौराहे जाते जाते रहते हैं। क्या नाम से है यूट्यूब चैनल? यूपी 84 ब्लॉग। चलो भैया प्रमोशन हो गया, यूट्यूब चैनल है बंद गया। भैया कितना कमा लेते हो? ये भी लगा दो भैया। बहुत, जैसा कि आप देख सकते हो बहुत ही बढ़िया काम किया है भैया ने। ये बात लगती है बोल्ट खो दिए थे। वो तो मेरा प्रोफेशन है, तो नुकसान ना हो तो घर मारना नहीं पड़ता मेरा। ये तो हो गया काम ना डालो। कस दो भैया, सही से देख लेना कि कस गई है, बाद में बजे। दिक्कत क्यों नहीं है, गाना तो मैं सुनूंगा ना इसका। चाबी तो पहले जाएगी, तो चाबी मैं ले रखी। हमारे पास होगी चाबी। चलो भैया फाइनल टेस्टिंग की बारी हो गया है। सामान मतलब में, और भैया अपनी टूल किट संगे ले साथ लेके और घूमते हैं। कहाँ है? अच्छा जेब में है। जेब में भाई, सही है भाई, जहाँ मौका मिला वहाँ खोल दो। जहाँ बंदी छोटी वाली हमने बड़ी वाली लेके आया था। लो भाई वो चालू हो गई सक्सेसफुल। बहुत बढ़िया काम किया भैया। लो भैया अब इसको वो होगा वारंटी लेटर दीजिए। हाँ ये वारंटी लेटर है। देख लो भैया 1400 रुपये का कटवा लिया हमने। चार्ज कराने आए थे और भैया ने बैटरी चिपका दी। देखो यार सेलिंग स्किल बढ़िया थी भैया की। चलो आप कटवा के ले, बुरा लग रहा है बस, कोई बात नहीं। दर्द हुआ पर धक्का नहीं मारना पड़ेगा। भैया की हवाबाजी में बैटरी कटवानी पड़ी। 200 रुपये लेके आए, 1400 घुस गए। भैया टंकी फुल करानी? नहीं भैया महंगाई बहुत है। आप करा रहे हो तो मैं करा दूंगा। सबसे पहले भाई यार इतना का ड्राई ले चले। 300 रुपया क्या क्या खाओगे भैया? भैया सैंडविच खा लूँगा। ये क्या होता है सैंडविच? ये कैसे होते हैं? गोल गोल पकौड़े जैसे? हाँ भैया पकौड़े नहीं, तो तेल तो डला लो तभी तो सैंडविच खाएंगे। पहले तेल रहेगी ना। कहाँ से? पेट्रोल पंप से। तो पेट्रोल पंप तो यही था ना भैया। ये पेट्रोल पंप नहीं है क्या? अच्छा ओ ये तो वो है। ये मिट्टी का तेल का है यहाँ पे वो मिलता है राशन मिट्टी का तेल वाला। भैया इंडियन ऑयल की वजह से आपको ऐसे बेइज्जती करनी तो नहीं चाहिए थी, पर ठीक है आप कहते हो तो मान लेता हूँ मैं। इनसे करते रहो ना तो ये सर पे चढ़ जाते हैं। अच्छा अरे कोई विवाद हो गया था क्या? थोड़ा नहीं पेट्रोल मार लेते बस सारा थोड़ा सा। देख लो टंकी फुल कराते तो 100 रुपये का तो मार ही मार लेते हैं। हाँ देख
भैया को सबका पता है कौन कितना पानी में है। हर जगह तो नाप के रखा है हिसाब किताब। आज पिलाइए अब तो। भैया आलू नान गूगल नान का भाई, ओ भाई देख रहे हीरो एकदम झटकान है। देख देखो दूसरा हीरो। चैन टाइट कर ज़्यादा कम थोड़ी चैन खुलवाना। भैया तो कहीं पहिया खोल दो। भैया ने पूरी हाँ उतर गए। ये देखो भाई चपड़ी आ गए। गाइस चपड़ी दिखाते हैं गाइस। भाई शांति है। गाड़ी से पहले हम घूम चुके हैं। भैया ये क्या है लस्सी है भाई? ने ठीक से मंगाया गाड़ी दिला दी थी। 150 में कभी कभी 150 रुपये है। चलो भैया होगा बहुत होगा।